ये जो खबर हम आपको दिखा रहे हैं, ये ईमानदारी की भी खबर है, ये खबर सेटिंग की भी खबर है। मवाना का सठला गांव, सबको ही जानता है कि वहां पर अवैध पटाखों का काम धड़ल्ले से खुलेआम होता है, लेकिन अभियान तब चलता है जब बड़ा विस्फोट हो जाता है, एक दो लोगों की मौत हो जाती है। अब एसडीएम मवाना अखिलेश यादव और सीओ आशीष शर्मा के नेतृत्व में थाना मवाना, थाना हस्तिनापुर, थाना भैंसुमा और थाना फलावदा की पुलिस, क्यूआरटी और पीएससी के जवानों ने गांव सठला में अभियान चलाया है। जी हां, सबको इंतजार था कब विस्फोट हो। हां, मालूम है ना, अवैध पटाखों का कारोबार करने वालों का यहां पर राज है। जी हां, पहले ही किसी ने सूचना दे दी होगी, इसलिए वो लोग तो पकड़ में नहीं आए जिन लोगों को लेकर ये छापेमारी की गई थी। 3 दर्जन घरों और गोदामों में तलाशी ली गई और बड़ी तादाद में बने और अधबने पटाखे बरामद करने का दावा किया है मवाना की पुलिस और प्रशासन ने। पटाखों की पैकिंग और पैकिंग का सामान भी बरामद हुआ है। वहीं पुलिस को देखकर अवैध पटाखों का कारोबार करने वाले मौके से फरार हो गए और इसी बुलेटिन में हम आपको बताएंगे कैसे फरार हो रहे हैं पुलिस की आंखों के सामने। पुलिस ने पटाखे जब्त कर आरोपियों की तलाश शुरू कर दी है। बता दें कि सटला क्षेत्र में अवैध पटाखों के खिलाफ पहले अभियान चलता रहता है, लेकिन वो अभियान खाना पूर्ति का है। ये बने और अधबने पटाखों की बरामदगी बता रही है और इसके बाद अवैध पटाखों का कारोबार चलता रहता है निर्बाध रूप से। फिर एक विस्फोट का इंतजार किया जाता है, वो विस्फोट हो जाता है तो फिर ये सब लोग वहां पर छापेमारी करते हैं। किसका है ये?